Hello friends, this is the second part of the lecture on Prime Minister and the Council of Ministers, and this lecture is important for ICSE students who are going to give their Class 10 examination, and this lecture is presented by me, Rahul Das. So in this lecture we will study these two topics, formation of Council of Ministers and distinction between the Council of Ministers and the Cabinet. And this is part 2 of our lecture. Part 1 has already been finished, where we have studied appointment of the Prime Minister and position and powers of the Prime Minister. So let us start this lecture. So we have already studied the appointment of Prime Minister and the powers and positions of Prime Minister. Now in this lecture we will study the formation of Council of Ministers and a few other things. So regarding formation of Council of Ministers, it can be studied under the following heads. So point number one is designation of a new PM. So the first step towards formation of Council of Minister is the designation of a new PM. So Prime Minister ko pehle appoint kiya jata hai, uske baad hi Council of Ministers ko form kiya jayega. So this is the first step towards forming a new government, is the designation of a new PM. So naya government form karne se pehle naya PM jo hai wo designate karna padta hai, theek hai. And point number two is appointment of the other minister. So now that the PM has been appointed, now other ministers are appointed, and we have, as we have already seen in our previous lecture, that the other ministers are appointed by the president on the advice of the Prime Minister. So Prime Minister ke advice pe baki sare ministers ko appoint kiya jata hai by the President. Point number three is size of the Council of Ministers. So ye jo Council of Ministers appoint kiye jayenge, inka size kya hoga? Yani how many ministers will be appointed as Council of Ministers? See, it should be 15% of the total number of members of the Lok Sabha, including the PM, and this is according to the 91st Amendment Act of 2003. So 91st Amendment Act 2003 ke accordingly Council of Ministers ka jo size hoga, that should be 15% of the total number of members of the Lok Sabha. Yani jo Lok Sabha ke total members honge unka 15%. So if Lok Sabha has 100 members, total members, to inka 15%, yani 15, theek hai, 15 number of members will be there in Council of Ministers. So this is about the Council of Ministers. Coming to our next slide, number 4, categories of ministers. See, there are three categories of minister, and this is an important part. So please this part pe focus karna. So there are three categories of minister. Number 1, cabinet ministers. ठीक है, तो अभी हम लोग पिछले लेक्चर में भी कैबिनेट मिनिस्टर्स और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बारे में बात कर रहे थे. सो हु आर कैबिनेट मिनिस्टर्स? इन द अर्लियर लेक्चर आई टोल्ड यू दैट कैबिनेट मिनिस्टर्स आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मिनिस्टर्स. ठीक है, सो दे होल्ड मेजर मिनिस्ट्रीज लाइक होम मिनिस्ट्री, डिफेंस मिनिस्ट्री, रेलवेज, फाइनेंस, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री एंड एटसेट्रा. And only cabinet ministers can attend meetings of the cabinet. So cabinet ka jo bhi meeting hoga, only cabinet ministers are allowed to attend that meeting, and they hold major ministries. Major ministries hold karne ka matlab hi hai, they are important ministers. The second category of minister is ministers of state. Now they are not members of the cabinet. They may or may not be given an independent charge of a ministry. यानी उनको किसी एक मिनिस्ट्री का इंडिपेंडेंट चार्ज दिया भी जा सकता है या फिर नहीं भी दिया जा सकता. एंड दे डू नॉट पार्टिसिपेट इन द कैबिनेट मीटिंग्स. ठीक है, देन कमिंग टू द नेक्स्ट कैटेगरी, डेप्यूटी मिनिस्टर्स. हु आर डेप्यूटी मिनिस्टर्स? दे आर जूनियर मिनिस्टर्स हु आर प्लेस्ड अंडर सीनियर मिनिस्टर्स. सो ये जूनियर मिनिस्टर्स होते हैं हु आर प्लेस्ड अंडर सीनियर मिनिस्टर्स. सो फॉर एग्जाम्पल, इफ देर इज सम सीनियर मिनिस्टर लाइक कैबिनेट मिनिस्टर, फॉर एग्जाम्पल अ होम मिनिस्टर, ठीक है, तो इस होम मिनिस्टर के अंडर में एक डेप्यूटी मिनिस्टर अपॉइंट किया जाएगा. ठीक है, एंड दे आर बेसिकली जूनियर मिनिस्टर्स.
ठीक है. सो दिस इज अबाउट द कैटेगरीज ऑफ मिनिस्टर एंड दिस कैटेगरी इज वेरी इंपॉर्टेंट. कैबिनेट मिनिस्टर्स, मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट एंड डिप्यूटी मिनिस्टर्स. नाउ वन थिंग आई वुड लाइक टू क्लियर हियर इज कि ये जो तीनों मिनिस्टर्स हैं, कैबिनेट मिनिस्टर्स, मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट एंड डिप्यूटी मिनिस्टर्स, ऑल दीज मिनिस्टर्स इन आर टुगेदर फॉर्म काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. ठीक है, तो ये जो हम लोग काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का बात करते हैं, ये इन तीनों कैटेगरीज को मिलाकर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स फॉर्म होता है. ठीक है, सो दे इंक्लूड कैबिनेट मिनिस्टर्स, मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट एज वेल एज डिप्यूटी मिनिस्टर्स. ठीक है, नाउ कमिंग टू आवर नेक्स्ट स्लाइड, टेनर ऑफ ऑफिस. सो व्हाट इज द टेनर ऑफ ऑफिस ऑफ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और कैबिनेट मिनिस्टर? द कॉन्स्टिट्यूशन सेज द मिनिस्टर शैल होल्ड ऑफिस ड्यूरिंग द प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट. सो जो टेनर है मिनिस्टर का, इट इज़ ड्यूरिंग द प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट. यानी प्रेसिडेंट के प्लेजर पे मिनिस्टर का टेनर डिपेंड करता है. यानी प्रेसिडेंट कैन रिमूव अ मिनिस्टर एट हिज और हर ओन प्लेजर, बट द प्रेसिडेंट कैनॉट डिसमिस अ PM सो लॉन्ग ही और शी एन्जॉयज द सपोर्ट ऑफ द मेजॉरिटी इन द लोकसभा. सो प्रेसिडेंट किसी मिनिस्टर को तो जो है उसको उसके पोस्ट से हटा सकते हैं, बट ही कैनॉट डिसमिस अ प्राइम मिनिस्टर. ठीक है, सो लॉन्ग एज ही और शी एन्जॉयज द सपोर्ट ऑफ द मेजॉरिटी ऑफ द लोकसभा. यानी जब तक प्राइम मिनिस्टर को लोकसभा का मेजॉरिटी सपोर्ट मिलता है, तब तक प्रेसिडेंट जो है वो प्राइम मिनिस्टर को उसके पोजीशन से डिसमिस नहीं कर सकता. बट प्रेसिडेंट कैन डिसमिस अदर मिनिस्टर्स फ्रॉम हिज और हर पोस्ट, बट विद द एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर. ये इंपॉर्टेंट है. सो प्राइम मिनिस्टर जब एडवाइस करता है, तभी प्रेसिडेंट जो है वो बाकी मिनिस्टर्स को डिसमिस कर सकते हैं, बट प्राइम मिनिस्टर कैन नॉट बी डिसमिस्ड सो लॉन्ग एज ही और शी एन्जॉयज द मेजॉरिटी ऑफ द लोकसभा. नाउ अदर मिनिस्टर्स कैन बी डिसमिस बाय द प्रेसिडेंट ऑन द एडवाइस ऑफ मिनिस्टर्स. आई हैव ऑलरेडी क्लैरिफाइड दिस पॉइंट. नाउ सैलरीज एंड अलायंसेस ऑफ द मिनिस्टर्स, इट शैल बी डिटरमाइंड बाय द पार्लियामेंट फ्रॉम टाइम टू टाइम. सो जो भी सैलरी और अलायंसेस मिनिस्टर्स को मिलता है, जैसे उनको फ्री हाउसिंग फैसिलिटी, फ्री ट्रैवलिंग फैसिलिटी, ये सारा अलाउंसेज और उनका जो सैलरी है, इट शैल बी डिटरमाइंड बाय द पार्लियामेंट फ्रॉम टाइम टू टाइम. देन नेक्स्ट पॉइंट इज कैबिनेट कमिटीज. सी द PM एंड द कैबिनेट फंक्शन विद द हेल्प ऑफ कमिटीज. सो देर आर वेरियस कमिटीज विद द हेल्प ऑफ विच प्राइम मिनिस्टर एंड कैबिनेट मिनिस्टर्स फंक्शन. और वो कैबिनेट कमिटीज जैसे डिफेंस कमिटीज हैं, जिसमें डिफेंस से रिलेटेड सारा एक्टिविटीज़ होता है और डिफेंस से रिलेटेड सारा इश्यूज़ जो है वो डिस्कस किया जाता है और पॉलिसीज़ बनाए जाते हैं. देन देर आर फॉरेन अफेयर्स कमिटीज़, जिसमें फॉरेन अफेयर्स से रिलेटेड सारे पॉलिसीज़ बनाए जाते हैं. पॉलिटिकल अफेयर कमिटीज, इकोनॉमिक अफेयर्स कमिटीज़, एंड देर आर मैनी अदर कमिटीज़ विद द हेल्प ऑफ विच PM एंड कैबिनेट फंक्शन. सो कमिंग टू आवर नेक्स्ट स्लाइड, डिस्टिंक्शन बिटवीन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एंड कैबिनेट मिनिस्टर. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और ये एग्जाम में आने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस है. सो व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एंड कैबिनेट मिनिस्टर? सो कैबिनेट इज एन इनर बॉडी विद इन द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. सो कैबिनेट जो है वो एक इनर बॉडी होता है विद इन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. जैसा कि मैंने पिछले वाले स्लाइड में आपको क्लैरिफाई किया था कि कैबिनेट मिनिस्टर कम्स अंडर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. ठीक है, पॉइंट नंबर टू, ऑल कैबिनेट मेंबर्स आर मिनिस्टर्स. तो जितने भी कैबिनेट मेंबर्स होते हैं, दे आर मिनिस्टर्स, बट ऑल मिनिस्टर्स आर नॉट कैबिनेट मेंबर्स. लेकिन सारे मिनिस्टर्स जो होते हैं, दे आर नॉट कैबिनेट मेंबर्स. तो ये आप इस ध्यान में रखिएगा कि ऑल कैबिनेट मेंबर्स आर मिनिस्टर्स, बट ऑल मिनिस्टर्स आर नॉट कैबिनेट मेंबर्स. यानी सारे मिनिस्टर्स जो हैं वो कैबिनेट मेंबर्स नहीं होते, बिकॉज कुछ मिनिस्टर्स जो हैं वो मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी हो सकते हैं. ठीक है, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हो सकते हैं. कुछ मिनिस्टर्स जो हैं वो डेप्यूटी मिनिस्टर्स हो सकते हैं, डेप्यूटी मिनिस्टर्स हो सकते हैं. सो नॉट ऑल मिनिस्टर्स आर कैबिनेट मिनिस्टर्स. नाउ पॉइंट नंबर थ्री इज, इन डे टू डे वर्किंग ऑफ द गवर्नमेंट, द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एज अ होल रेयरली मीट्स. सो डे टू डे वर्किंग का अगर बात करें, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एज अ होल जो है वो रेयरली मीट. ऑन द अदर हैंड, द कैबिनेट मीट्स एज फ्रीक्वेंटली एज पॉसिबल. ठीक है, देन वाइल कैबिनेट मिनिस्टर्स अटेंड द कैबिनेट मीटिंग्स इन देयर ओन राइट, मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट कैन ओनली अटेंड इफ इन्वाइटेड. सो कैबिनेट मीटिंग्स में कैबिनेट मिनिस्टर्स तो उसको ज्वाइन करते ही हैं, बट मिनिस्टर ऑफ स्टेट तभी अटेंड कर सकते हैं इफ दे आर इन्वाइटेड.
ठीक है. नाउ इट इज द कैबिनेट मिनिस्टर्स हु आर कंसल्टेड बाय द प्राइम मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन एंड एडवाइस विच ही नीड्स. सो प्राइम मिनिस्टर को अगर कभी इंफॉर्मेशन या फिर एडवाइस का जरूरत होता है या फिर कंसल्ट करने का जरूरत होता है तो जनरली कैबिनेट मिनिस्टर जो हैं वो कंसल्ट जो एडवाइस करते हैं प्राइम मिनिस्टर को, ना कि बाकी सारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. सो दिस इज अबाउट द डिस्टिंक्शन बिटवीन द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एंड द कैबिनेट मिनिस्टर्स.